अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आजकल नज़ला जुकाम गले की तकलीफ आम हो चुकी है, इसलिए आज हम बनाएंगे खचकाश और किशमिश का कहवा। इससे पहले मैं आपको इसके कुछ फायदे बताती हूँ। खचकाश दिमाग की कमजोरी दूर करके हाफजा तेज करती है, नींद की कमी को दूर करती है, आमतौर पर नज़ला जुकाम और घुटने के दर्द को आराम देती है। किशमिश खून की कमी दूर करती है, खांसी को खत्म करती है। 2 कप कहवे के लिए 2.5 गिलास पानी डालेंगे। टू टीस्पून चीनी डालेंगे। क्वार्टर टीस्पून पत्ती डालेंगे, आम चाय पत्ती। इसको एक उबाल आने तक पकाएंगे। पत्ती को छान लेंगे और वापस इसी ही में डाल देंगे। खसखस 2 टेबल स्पून, छोटी 14 से 15 किशमिश। अगर आपके पास किशमिश बड़ी है तो आप 8 से 9 भी डाल सकते हैं। अब इसे 4 से 5 मिनट तक पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर। अब ये पक चुकी है, इसे अब हम निकाल लेंगे। इसे बिना छाने पी सकते हैं, इसकी किशमिश और खसखस भी खा लेंगे। आप इसे सुबह शाम 2 दिन पिए, बहुत जल्द आराम आ जाएगा। हमारा बेहतरीन कहवा तैयार हो चुका है। ऐसे ही मज़ीद चीज़ों के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपीज़ के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।